आजकल के मौसम में डॉक्टरों की तो चांदी है, क्योंकि खांसी जुकाम और बुखार से लोग सीधे उनके पास भाग रहे हैं। लेकिन सच ये है कि आप इसका इलाज घर पर ही कर सकते हैं। बस 2 कप पानी लीजिए और उसमें डालिए 10 से 12 काली मिर्च, 2 इलायची, अदरक का छोटा टुकड़ा और 5 से 6 लौंग। अब डालें 1 चम्मच हल्दी, दालचीनी का छोटा टुकड़ा, 1 चम्मच खसखस, 10 से 12 पुदीने की पत्तियां और 1 बड़ा पान का पत्ता। इसे अच्छे से उबाल कर आधा कर लीजिए। अब कप में निकालें। ऊपर से डालें 1 चम्मच शहद, थोड़ा नींबू रस और 2 से 3 पुदीने की पत्तियां। और तैयार है ऐसा काढ़ा जो बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक सबके लिए कारगर है। तो इसे जरूर ट्राई करें और अपने पड़ोसियों को भी बताएं। और अगर ऐसी देसी जानकारी अच्छी लगी हो तो फॉलो जरूर करें।